गौरैया पक्षी की कुछ ऐसी रोचक तथ्य बातें जिससे जान के आप हैरान रह जाएंगे। गौरैया पक्षी दुनिया भर में पाने जाने वाली सबसे आम पक्षी में से एक है। मुख्य रूप से गौरैया का रंग भूरा है। गौरैया पक्षी के सिर और गले में काला रंग का निशान है। गौरैया पक्षी आमतौर पर लगभग 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार उड़ सकती है। गौरैया पक्षी को बैठने वाले पक्षी का परिवार कहा जाता है। गौरैया पक्षी का पसंदीदा भोजन गेहूं, मक्का, फटा हुआ मक्का। 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस मनाया भी जाता है और नर गौरैया को चीड़ा और मादा गौरैया को चीड़ी भी कहा जाता है। आप गौरैया के बारे में क्या कहना चाहते हैं? कमेंट में अपनी राय जरूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।